हेलो दोस्तों। कई लोग मेरे पास आते हैं और कहते हैं कि सर मेरे कंधे में कट-कट की आवाज़ें आ रही है और वो काफ़ी घबराए हुए रहते हैं कि मेरी कोई नई बीमारी तो नहीं हो गई, क्यों कंधा ऐसे साउंड कर रहा है और कैसे मैं इसको सही कर सकता हूँ? दोस्तों, कंधा एक कॉम्प्लेक्स जॉइंट है जिसके अंदर की 3 हड्डियों का रोल रहता है। आप मानिए कि मेन जो रोल रहता है वो रहता है ग्लिनोइड का और ह्यूमरस का, लेकिन साथ में स्टेपुला का भी रोल रहता है, क्लेविकल का भी रोल रहता है। तो इस प्रकार से कॉम्प्लेक्स जॉइंट क्रिएट होता है जिसके आस-पास काफ़ी सारे टेंडन्स, रोटेटर कफ, मसल्स ये सब रहते हैं। तो कुछ लोगों के तो कंधे में जब वो हाथ ऊँचा उठाते हैं तो स्नैपिंग साउंड होता है, जो कि हो सकता है उनके बाइसेप्स टेंडन मूव कर रहा हो या कोई रोटेटर कफ की मसल्स मूव मूव कर रही हो, तो इसकी वजह से एक स्नैपिंग साउंड क्रिएट होता है, जिसकी वजह से जब भी वो हाथ को ऊपर नीचे करते हैं तो कट-कट की आवाज़ आती है। कई बार स्कैपुलर डिस्काइनेसिया होता है दोस्तों कुछ लोगों के अंदर, और उसकी वजह से भी उनको इस प्रकार का एब्नॉर्मल फील हो सकता है। ज़्यादातर ऐसे में हम पेशेंट्स को फिजियोथेरेपी करने की सलाह देते हैं और उससे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। लेकिन अगर कंधे में जो कट-कट की आवाज़ आ रही है, साथ में पेन भी हो रहा है, तो हम पेशेंट को एक एमआरआई करवाते हैं, क्योंकि कभी-कभी पेशेंट्स के बैंकार्ड लीजन, स्लैप टियर, लूज बॉडी इस प्रकार से प्रॉब्लम हो सकती है और इस वजह से भी कट-कट की आवाज़ आ सकती है। ऐसे में आप इसको एक्सरसाइज से सही करने की कोशिश नहीं करते और इसमें सर्जिकल ऑप्शंस को देखा जाता है। कंधे में कट-कट की आवाज़ कई बार आपके पुशअप्स करने से, बहुत हैवी जिम करने से भी शुरू हो जाती है। ऐसे में हम पेशेंट्स को कहते हैं कि भई आप शुरू में कुछ दिनों के लिए शोल्डर की एक्सरसाइज को अवॉइड करिए, तो कुछ लोगों का इस प्रकार से भी कट-कट की आवाज़ सही हो जाती है। दोस्तों, हथकार का कन साउंड आना कोई बीमारी का लक्षण नहीं होता। आपको अगर साउंड आ रही है तो आपको एकदम से डरने की ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले आप अपने शोल्डर एक्सपर्ट डॉक्टर के पास जाके मिल सकते हैं, उनसे एक्स-रे और एमआरआई करा सकते हैं, और अगर एक बार एक्स-रे और एमआरआई नॉर्मल है तो आप पूरी तरह से इग्नोर कर सकते हैं शोल्डर की साउंड को। या अगर शोल्डर की कोई बीमारी आ रही है, जैसे रोटेटर कफ टियर है, बैंकार्ड लीजन है, सब स्टेपलर इसका टियर है, कोई भी बीमारी सब एक्रोमियल फ्लूइड है, इम्पिंजमेंट सिंड्रोम है, तो उसको डील किया जा सकता है। इसके अलावा बहुत ज़्यादा अगर आप हैवी एक्सरसाइज कर रहे हैं तो उसको अवॉइड करने से भी ये आवाज़ ठीक हो जाती है। तो दोस्तों, क्या आपको भी कंधे में बार-बार आवाज़ आ रही है? आप नीचे लिखे गए नंबरों पर संपर्क कर सकते हो और हम आपकी पूरी हेल्प करेंगे। धन्यवाद दोस्तों।